आलू की भाजी बनाएंगे, जिसके लिए हमें आलू, प्याज और इंजी मिर्ची लहसुन की ज़रूरत रहेगी। इसके लिए आलू को हम बॉईल कर लेंगे, प्याज को बारीक कट कर लेंगे और इंजी मिर्ची लहसुन का पेस्ट कर लेंगे। आप प्याज को चाहिए तो लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं। इसमें कुछ चना दाल डालेंगे, नीम पत्ता, प्याज थोड़ा ब्राउन हो जाए तब टमाटर करेंगे। इंजी मिर्ची लहसुन का मैंने पेस्ट कर दिया है, वो डाल के हम 2 से 3 मिनट थोड़ा